अगर आपके बच्चे पेड़ से ज़्यादा मोबाइल को पहचानते हैं, तो ये वीडियो सिर्फ आपके लिए है। हम अपने बच्चों के लिए बड़ा घर तो बना लेते हैं, लेकिन क्या हम उन्हें खुला आसमान, शुद्ध हवा और प्रकृति दे पा रहे हैं? इसी सोच के साथ वृंदावन रियलिटी सिर्फ प्लॉट्स नहीं बना रहा, बल्कि 230 एकड़ में एक ऐसी गेटेड कम्युनिटी तैयार कर रहा है जहां हर परिवार के पास अपना 1 एकड़ का नेचर स्पेस होगा। ऑर्गेनिक फार्मिंग, शांत वातावरण और प्रकृति से प्यार करने वाले लोगों के साथ एक अलग लाइफस्टाइल। अगर आपके लिए इन्वेस्टमेंट सिर्फ पैसा कमाना नहीं, बल्कि आने वाली पीढ़ियों के लिए बेहतर जीवन बनाना है, तो एक बार वृंदावन रियलिटी जरूर देखिए।